खांसी और सर्दी के लिए 5 आयुर्वेदिक घरेलू उपचार। नंबर 1, तुलसी के पत्ते। सुबह उठकर सबसे पहले तुलसी की 4 से 5 पत्तियां चबाएं। आप अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए तुलसी के पत्तों का सेवन जारी रख सकते हैं। नंबर 2, शहद। ढेर सारे रोगाणुरोधी गुणों के साथ शहद न केवल आपको स्वाद के लिए फायदेमंद है बल्कि गले की खराश को कम करने में मदद करता है। यह एक प्रभावी कफ निवारक है। नंबर 3, मुलेठी या लिकोरिस, जिसे मीठी लकड़ी भी कहा जाता है, खांसी के लिए एक प्रभावी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। मुलेठी पाउडर में गले की खराश, खांसी और वायुमार्ग में बलगम के अत्यधिक उत्पादन प्रबंधित करने में उपयोगी है। नंबर 4, सौंठ। सूखी अदरक, जिसे लोकप्रिय रूप से सौंठ या सुक्कू या सौंठ के नाम से जाना जाता है, हर्बल कफ सिरप की मुख्य सामग्रियों में से एक है। जब सौंठ को शहद के साथ लिया जाता है तो यह खांसी और सर्दी के लिए सुखदायक उपाय के रूप में काम करता है। नंबर 5, दालचीनी। यह वुडी सुगंधित मसाला कई स्वास्थ्य लाभों से भरा हुआ है और उनमें से एक सर्दी और खांसी की राहत है। यह न केवल आम सर्दी से राहत देता है बल्कि गले की खराश के लिए भी बहुत अच्छा है।